ॐ भूर्भुवस्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। जॉइंट योर पाम फ्रंट ऑफ योर चेस्ट, हेड डाउन प्राणायाम। हरिओम। जिनका फर्स्ट डे है अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग करेंगी। कहीं पे इंस्ट्रक्शन समझना है, किसी आसन में डिफिकल्टी हो सो अपना हैंड रेज कर सकते हैं आप ऑप्शन में जाके। अननेसेसरी कोई भी अपना माइक अनम्यूट नहीं करेगा। ओके, जो भी आपको एक्स्ट्रा डाउट हो, क्वेश्चन हो, आफ्टर क्लास डिस्कस कर सकते हैं। क्लास के बीच में सिर्फ एक्सरसाइज अगर आपको समझना है या फिर इंस्ट्रक्शन पास लगे देन अपना हैंड रेज करिएगा। ओके, क्रॉस योर फीट, स्टैंड ऑन योर मैट, खड़े हो जाइए अपनी मैट पे। फीट टुगेदर, पाम्स ऑन योर वेस्ट, टेक अ पोजीशन फॉर अ स्टैंडिंग जॉइंट मूवमेंट्स। लिफ्ट योर राइट फीट अप, टोज पॉइंटेड डाउन, वन, इनहेल अप, टू, थ्री, फोर, फाइव एंड सिक्स। रोटेशन योर एंकल क्लॉकवाइज, वन, टू, थ्री, फोर एंड फाइव। एंटी क्लॉकवाइज, वन, टू, थ्री, फोर एंड फाइव। ड्रॉप योर फीट डाउन, लिफ्ट योर लेफ्ट फीट अप, टोज पॉइंटेड डाउन, वन, इनहेल अप, टू, थ्री, फोर, फाइव एंड सिक्स। रोटेशन क्लॉकवाइज, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव। एंटी क्लॉकवाइज, वन, टू, थ्री, फोर एंड फाइव। पाम्स ऑन वेस्ट, लिफ्ट योर राइट फीट अप, बेंड नी, देन विद सपोर्ट ऑफ योर राइट हैंड पुश योर नी आउट, आउटसाइड स्ट्रेच करेंगे नी को एंड होल्ड इट। फीट को क्लोजर नहीं लेके आएंगे लेफ्ट थाई के, फीट आउटर साइड स्ट्रेच करेंगे फीट को, होल्ड, वन, लुक फ्रंट साइड, सेंट्रलाइज ऑफ योर बटक्स, चेस्ट फेसिंग फ्रंट, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन एंड टेन। इनहेल इन सेंटर, देन एक्सहेल रिलैक्स। नाउ लिफ्ट योर लेफ्ट फीट अप, bend your knee, then twist, stretch outside your knee and hold, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. Inhale in center, then exhale, relax. Open feet in a hip width distance. Now stretch your arms front of you, interlace your finger. Turn your palm out, then inhale, stretch your arms over. Now inhale, lift your heels up, heels ko up kijiye. Then twist your spine, sirf spine ko twist karenge without swinging your buttocks, okay? Only twist your spine, look left side. Inhale in center, now twist your spine right. Inhale in center, continuously change with lifting heel. Heel up, one, two, three, Sukhesa, lift your heel up, seven, eight, nine, and ten, all the way, come up. Heel ka position dikh jata hai, to sabhi heel lift kijiye, kaafi logo ne heel hi lift nahi kara. So normally twisting nahi karna hai, aapka balancing position hai, apna balance banane ki koshish karo, feet together. Interlace your finger, turn your palm out, then inhale, stretch your arms over, lift your heel up as much as possible, stand on your toes, look front side and hold it. Stand on your toes, drop ho rahe feet, dubara lift karo, dubara drop honge, dubara lift karo, try karte rahiye, theek hai? Stretch your arms over, lift your heels up, stand on your toes and hold, one, two, feet together, three, four, five, six, very good, Roy man, seven, eight, nine, and ten, all the way, come up, then exhale, relax, wapis aayenge apni position se. Now, again, stretch your arms over again. Now, close your eyes, lift your heels up, then try to make a balance.
बैलेंस बनाने की कोशिश कीजिए विथ क्लोज आईज, स्टैंड ऑन अ मैट इन ताड़ासना पोजिशन, आईज क्लोज एंड होल्ड, होल्ड वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, वेरी गुड, नाइन एंड टेन, ऑल द वे कम अप, देन एक्सहेल रिलैक्स, वापस आएंगे अपनी पोजिशन से. Now, lift your left feet up, bend your knee, place your feet inside of your right thigh. अगर possible है, नहीं possible है right thigh के inside, तो अपने knee के inside drop करेंगे. Knee के inside drop ना हो तो side में cross करके lock कर सकते हैं feet को, ठीक है? जिस position में comfortable है, उस position में drop करेंगे feet को and push your knee back in a line with your thigh. Then inhale, stretch your arms over, joint the palm over your head in namaste. Look front side, any stable point and hold one. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Exhale down. Now change your leg, lift your right feet up, bend your knee, grip your feet, and place it inside of your left thigh. Stretch your arms over and hold one. Two, very good, Monali ma'am. Three, four, very good, Pooja ma'am. Five, six, hold Jyoti ma'am. Seven, eight, very good, Sakshi ma'am. Nine, and ten. All the way, come up. Wapis aayenge apni position se and relax. Shake your leg. Shake one, two, three. Sabhi dupatta leke aayenge apne paas. Four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Now grip your feet. Grip arch of the right foot. Right foot ke arch ko grip kijiye with support of your right hand. Then straight your leg front side. Your knee should be straight and leg in a 90 degree. Ab front side move, stretch nahi karna apne leg ko. Apne buttocks ko back side move karna hai. ठीक है? Your spine and buttocks in a one line, then look front side, your toe side and hold it. Try to make a balance. Hold one, two, very good. Same hand, same leg. Three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Exhale, down, release. Then grip arch of the left foot with support of your left hand. Straight your leg front side. Move your buttocks a little bit back. Palm on your wrist and hold one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Exhale, release down. Again, grip your grip arch of the left foot, right foot, sorry. Straight your leg front and inhale, stretch your right leg out. Stretch your left arm out and look your left hand. Left hand ki taraf dekhenge and hold it. Alternate side dekhna hai, theek hai? And hold, try to make a balance. Nahi support ban raha hai, left palm ko wall pe drop rakho. And stretch your right leg out, hold one. Look left side, two. सही पोजीशन है सुजाता मैम, वॉल के सपोर्ट में. हाँ, वेरी गुड. अब फिंगर टिप को ड्रॉप करने की कोशिश करो वॉल पे, पाम्स को लिफ्ट करो, अपने फिंगर टिप को ड्रॉप करो, सिर्फ ऐसे उल्टे में नहीं, नॉर्मल ड्रॉप रखो. हाँ, अब एल्बो को स्ट्रेट करो, अप साइड नहीं, सेम शोल्डर लेवल पे एल्बो स्ट्रेट करना है. ठीक है? अभी आप लोग क्या क्या है पोजिशन, आपने लेफ्ट लेग को ग्रिप करा, आउटसाइड स्ट्रेच करा, अपने राइट पाम को ड्रॉप कर रहे हो, तो आप एल्बो बेंड कर रहे हो, सेम लेवल पे एल्बो स्ट्रेट करो. अभी बॉडी जो आपका टिल्ट है ना इस साइड, स्ट्रेट हो जाएगा. होल्ड फाइव सिक्स सेवन एट नाइन एंड टेन. एक्सहेल डाउन. नाउ चेंज साइड, ग्रिप आर्च ऑफ द लेफ्ट फुट, राइट पाम ऑन अ वॉल, और विदाउट वॉल करना चाहे, विदाउट वॉल करेंगे ज्यादा बेस्ट रहेगा, जिनका बैलेंस बन रहा है. ठीक है? Grip arch of the left foot, stretch your leg out.
Now inhale, stretch your left right hand out and look your right hand ko dekhiye, hold one, two, three, squeeze your abdomen, four, five, six, seven, eight, nine, and ten, all the way come up, then exhale, relax. So, aap saengi sabhi apni position se and relax for a few breaths. Very good. Chali. So, abhi dupatta side mein rakhenge. Next, hum surya namaskar ke liye position lenge. Apni capacity ke according, jitna round aap capable hain, karne ki koshish karenge. Theek hai? Take a 1 feet gap, front of your mat, feet together. Palm next to your thighs apart, roll your shoulders back, open chest, take a samasthiti position. Inhale and exhale, one joint your palm from the chest, pranamasana. Two, inhale, raise your arms up, go arch back in hastottan, look in space between your palm. Three, exhale, bend forward in padasthasana, drop your palms side of your feet if possible, if not, bend your knees, then try to drop a fingertip or palm, which you're able to drop. Take your left leg back in a horse riding pose, tuck in your back toe in, drop the back knee, push your buttocks down. Front knee 90 between your palm and inhale, look up ceiling side. Lift your back knee up, then send your right leg back in a mountain pose, feet together, press your palm, press your heel heavily on your mat and lift your pelvic up. Drop your knee together on your mat in a cat pose, shift your body weight front, bend your elbow in and drop the chest between your palm in Ashtanga Namaskar. Flat your feet, push your buttocks down. Inhale, lift your chest up, roll your shoulders back, open chest and look up ceiling side in cobra pose. Tucking your toes in, lift your buttocks up, lift your knees up, exhale in a mountain. Take your right feet front between your palm. Straight your back knee, then take your left feet front, exhale, bend forward. Inhale, go arch back. Now complete your set. Exhale, direct forward, bend again. Take your right leg back. Straight your back knee, then take your left leg back. Exhale, drop in each in our chest in a strong namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your left feet front between your palm. Straight your back knee, then take your right feet front. Exhale, bend forward. Inhale, go arch back. Now second round start. Exhale, direct forward, bend again. Take your left leg back. Straight your back knee, then take your right leg back. Exhale, drop in each in our chest in a strong namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your right feet front between your palm. Straight your back knee, then take your left feet front, exhale forward. Inhale, go arch your back. Now complete your set, exhale, direct forward, bend again. Take your right leg back. Straight your back knee, then take your left leg back. Exhale, drop your knee in our chest in a strong namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your left feet front between your palm. Straight your back knee, then take your right feet front. Inhale, go arch your back. Now third round start. Exhale, direct forward, bend again. Take your left leg back. Straight your back knee, then take your right leg back. Exhale, drop in each in our chest in Ashtanga Namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your right feet front between your palm. Straight your back knee, then take your left feet front.
Inhale, go arch back. Complete your round leg. Exhale, direct forward bend again. Very Vibhavana man. Take your right leg back. Straight your back knee, then take your left leg back. Exhale, drop a knee chin or chest in a stang namaskar. Very good. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your right feet front, left feet front between your palm. Take your right feet front. Inhale, go arch back. Now, fourth round start. Exhale, direct forward bend again. Take your left leg back. Very good, Pranali ma'am. Take your right leg back. Exhale, drop the knee chin or chest in a stang namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Very good, Shivangi ma'am. Exhale in a mountain. Very good, Panita ma'am. Take your right feet front between your palm. Come on, Ruchi ma'am. Come on. Come in mountain position. Take your right feet front. Take your left feet front. Inhale, go arch your back. Complete your set. Exhale, direct forward bend again. Take your right leg back. Straight your back knee, then take your left leg back. Exhale, drop a knee chin or chest in a stang namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your left feet front between your palm. Take your right feet front. Inhale, go arch your back. Exhale, direct forward bend. Last round, take your left leg back. Take your right leg back. Very good, Priyanka ma'am. Exhale, drop your knee chin or chest in a stang namaskar. Flat your feet, inhale in cobra. Very good, Padmini ma'am. Exhale in a mountain. Very good, Sikesa. Take your right feet front between your palm. Straight your back knee, then take your left feet front. Inhale, go arch your back. Nita ma'am, feet together. Exhale, direct forward bend. Complete your set. Take your right leg back. Straight your back knee, then take your left leg back. Very good, Sujata ma'am. Drop the knee chin or chest in a stang namaskar. Very nice, Kusum ma'am. Flat your feet, inhale in cobra. Exhale in a mountain. Take your left feet front between your palm. Straight your back knee, then take your right feet front. Inhale, go arch your back. Exhale, pranamasana. Release Kati Chakrasana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Exhale, relax in child pose. Sit in Vajrasana position. Flat your feet, drop the buttocks inside of the heel. Open knees according to outer line of the hip. Walk with your fingertip front. Exhale, bend forward. Roll your head down on a mat without lifting your buttocks up and rest in child pose. If anyone not feeling comfortable in child pose, then straight your left front side. Drop your palms behind. Shake your leg. And relax for a few breaths. Take a deep breath in and deep breath out. Relax and shaking leg. चलिए, सो इसके बाद हम वीरभद्र आसन के लिए पोजीशन लेंगे. ठीक है, आपका बैलेंसिंग स्ट्रेंथ का काफी अच्छा पोजीशन है, तो वीरभद्र आसन के लिए जिनके जिनका बैक फुट ड्रॉप होगा मैट पे, ड्रॉप करने के लिए अपने आउटर फुट को ड्रॉप करेंगे अच्छे से. नहीं पॉसिबल होगा, अगेन
अपने टो को टक इन करके हील लिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। एंकल में अगर प्रेशर आया तो जबरदस्ती उस पोजिशन में नहीं रहना है, अपने हील को लिफ्ट करिएगा, देन आप पोजिशन को ट्राई कीजिए। सो फर्स्ट कम इन कैट पोजिशन, डाउन साइड से पोजिशन लेंगे, ठीक है। देन कम इन माउंटेन पोज, टेक योर राइट फीट फ्रंट बिटवीन योर पाम, जिनका फीट बैक साइड है अपना ग्रिप करो फीट को एंड टेक योर फीट फ्रंट बिटवीन योर पाम, फीट को फ्रंट लेके आओ। आप जिनको अपने आउटर फुट को साइड में इस तरीके से ड्रॉप करना है वो इस तरीके से ड्रॉप करेंगे, बटक्स को रोल करा, और जिनको टक इन रखना है वो टक इन रखेंगे। लिफ्ट योर बैक नी अप, टक योर टोज इन, लिफ्ट योर बैक नी अप, देन फर्स्ट पाम्स ऑन योर वेस्ट, पुश योर बटक्स डाउन, पाम्स ऑन योर वेस्ट, देन इनहेल, रेज योर आर्म्स अप, जॉइंट योर पाम ओवर योर हेड इन नमस्ते, लुक अप सीलिंग साइड एंड ट्राई टू मेक अ बैलेंस, गो वॉच योर बैक एंड होल्ड इट। होल्ड करेंगे पोजिशन में, होल्ड वन टू, सुजाता मैम बटक्स डाउन, थ्री फोर, वेरी गुड मोनिका मैम, नीज के ऊपर हाथ नहीं रखेंगे, आर्म्स अप, फाइव, वेरी गुड अहिना मैम, फ्रंट लेग ज्यादा फ्रंट आ गया है, थोड़ा बैक लेके आइए, एट नाइन, बटक्स डाउन एंड टेन, ऑल द वे कम अप, पाम्स ऑन फ्लोर, देन टेक योर राइट लेग बैक एंड टेक योर लेफ्ट फीट फ्रंट बिटवीन योर पाम, चेंज द लेग बिटवीन योर पाम, वेरी गुड, टक इन योर टोज इन, लिफ्ट योर बैक नी अप, पुश योर बटक्स डाउन फर्स्ट, बैक नी शुड बी अप, अपसाइड लिफ्ट करना है, अपने बटक्स को डाउन साइड पुश करना है और बैक नी को अपसाइड मूव करना है, ठीक है। Then inhale, raise your arms up. Arms up नहीं हो पा रहा, join कर सकते हैं chest के front में या फिर vest पे अपने hands को रखिए जिसमें आप comfortable हैं and hold. Hold one. Come on, Bhavna ma'am. Two. Three. Very good. Four. Very good, Bansal ma'am. Five. Six. Nishu ma'am, push your buttocks down. Seven. Panita ma'am, push your buttocks down. Eight. Very good. Up सही है position. Nine and ten. Very good, Murali ma'am. Drop your palms down, take your leg back and exhale, rest. In child pose. Child pose mein rest kijiye. Rest in child pose. Now come in cat position again and again take your right feet front between your palm. Right feet को palms के center में लेके आइए again. अब right leg आपका front है, back knee को drop रखो पहले, ठीक है, पहले back knee को drop रखना है. अब right leg front है तो अभी right left में confuse नहीं होना है, ठीक है, कल confuse हो रहे थे सभी shoulder rotation के time पे right left में. Right leg front है तो left elbow को hook करना है outside of your left knee, right knee, ठीक है, अपना ज्वाइन करा पाम्स को, लिफ्ट योर बैक नी अप एंड लुक अप सीलिंग साइड, पॉसिबल नहीं है फ्रंट साइड देखो, नी लिफ्ट नहीं हो पा रहा है, ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, धीरे धीरे देन कोशिश करना नी को लिफ्ट करना है अप साइड, इस तरीके से अपने ही करना पूरा स्ट्रेट लेवल में, ठीक है, चेस्ट को अपना अपना ट्विस्ट करना है स्पाइन को एंड लुक अप सीलिंग साइड एंड होल्ड इट, कम ऑन, टेक योर पोजिशन, टेक योर राइट फीट फ्रंट, हुक योर लेफ्ट एल्बो आउटसाइड ऑफ योर राइट नी, joint your palm front of your chest, lift your back knee up, look up ceiling side and hold it, hold one, take a position, hold two, three, four, five, six, seven, eight, nine, very good Rina ma'am, and ten, very good Rafia ma'am, exhale down, then change your leg, take your right feet back, then take your left feet front, between your palm, ab left knee front hai, so apna left leg front hai, to right elbow ko hook karna abhi, theek hai, alternate side, come on, hook your left elbow outside, right elbow outside of your left knee, joint your palm front of your chest,
and twist your spine, lift your back knee up, look up ceiling side and hold it. सही कर रहे हैं MTS में. Name mention कर दिया करो सभी अपना, ठीक है. Hold one. करो करो सही कर रहे हो. Hold one. Very good साक्षी मैम. Two. रेनू मैम. दूसरी साइड, अपोजिट साइड आपने ट्विस्ट करा हुआ है पूरी स्पाइन को. अपनी बॉडी वेट को लेफ्ट साइड मूव करो ना, लेफ्ट साइड ट्विस्ट करना है स्पाइन को. रॉन्ग साइड ट्विस्ट हो, फिर से उसी साइड ट्विस्ट हो रहे हो. लेफ्ट साइड, ये आपका राइट है, लेफ्ट कौन सा है? वेरी गुड. लास्ट फाइव मोर ब्रेथ. वन टू. रेनु मैम लुक एट द पोजीशन फर्स्ट. थ्रोई लुक हियर. आपका पोजीशन ये है, आपको आउटसाइड पोजीशन करना है, ठीक है. नाइन एंड टेन. एक्सहेल, रिलैक्स ऑल द वे. कम अप. इनसाइड नहीं लेके आना आपका, जैसे आपका राइट हिप फ्रंट है, ठीक है. अब इनसाइड रखोगे सेम एल्बो को, अभी राइट नी है फ्रंट, राइट एल्बो को ही बैंड करोगे तो इनसाइड आ जाएगा. अल्टरनेट एल्बो, ठीक है. अल्टरनेट एल्बो को हुक करना है. अब अल्टरनेट कौन सा है? लेफ्ट है ना, तो लेफ्ट एल्बो को हुक कैसे करोगे? आउटसाइड करोगे. इनसाइड में कैसे हुक हो पाएगा? आउटसाइड ही तो होगा. सो सेम इतना ध्यान रखना है, अल्टरनेट एल्बो को आप हुक करेंगे. चलिए वापिस आएंगे पोजिशन में. फिट क्लोजर टू योर हिप. Tightly hug your leg, eyes closed and rest in Malasana for a few breaths. Rest in Malasana position. Eyes should be closed, take a deep breath in, deep breath out and relax for a few breaths. Take a deep inhale and exhale. Exhale, relax all the way. Come up, sit again in Vajrasana position. Next, hum plank position करेंगे. So, sit in Vajrasana position. Then drop the palm front of the knees. Come in cat pose. Wrist and shoulder in a one line. Open fingers. Press your palm heavily on the mat. Tucking your toes in, feet together. Then take your right leg back. Lift your knee up. Then take your left leg back, lift your knee up, push your buttocks down, squeeze your abdomen, look front side, broaden your shoulder, reason and hold it. Hold one, two, three, look front side, don't look down, look front. Four, mita ma'am, back side move nahi karna, okay? Five, six, seven, very good, sir. Eight, nine, very good, Roy ma'am. And ten, exhale, drop your knees down and rest in child pose. Rotate thumb inside of your finger like this and rotation clockwise and anti-clockwise your wrist. Now, same position, repeat again, second round, drop your palm front of your knees. Press your palm heavily on your mat in a line with your shoulder. Take your right leg back, lift your knee up. Then take your left leg back, lift your knee up and hold. Ruchi ma'am, kaun sa plank ho raha hai? Karo karo palms. Now take your both legs back and hold. Hold one. Up karo, buttocks ko up karo thoda sa. Hold two. Down hai, up, up. Three. Four. Squeeze your abdomen inside, push karo apne abdomen muscles ko. Five, seven, eight, nine. Pooja ma'am, push your buttocks a little bit down and ten. And exhale, relax. Drop your knees down, rotate your wrist clockwise and anti-clockwise. Rotate kijiye achhe se wrist ka, ek round aur hai abhi. Then uske baad half elbow plank. आपके बेली को फ्लैट करने में काफी हेल्पफुल है, टोन भी करेगा आपकी लेग्स मसल्स को, हैंड्स की आर्म फैट को रिड्यूस करने में हेल्पफुल है. देन उसके बाद इसी में हम चेस्ट को, चेस्ट फैट को रिमूव कर, आपके आर्म फैट को रिमूव करने के लिए, और पुशअप भी आज हम करेंगे थोड़ा सा स्ट्रेंथ के लिए, हाफ पुशअप, ठीक है.
जिससे जितना हो पाएगा कोशिश करेंगे। सो कंप्लीट लास्ट राउंड। सो लास्ट राउंड में आपको कोशिश क्या करनी है, फाइव ब्रेथ का होगा, दोनों लेग को पोजीशन है। सो फर्स्ट टेक योर राइट लेग बैक, देन टेक योर लेफ्ट लेग बैक, ठीक है। लिफ्ट योर राइट लेग अप फॉर अ फाइव ब्रेथ, देन डाउन, लिफ्ट योर लेफ्ट लेग अप फॉर अ फाइव ब्रेथ, लुक फ्रंट, देन एक्सहेल डाउन, ठीक है। ट्राई टू मेक अ बैलेंस, कोशिश करना है विन अलाइन विद योर हिप, बोथ लेग बैक, नाउ पुश योर बटक्स डाउन, कम इन प्लैंक। प्रणीता मैम थोड़ा सा थाइस को अप करो, थाइस को अप करो, जहां पे आपका बैक में अगर हल्का सा भी प्रेशर आ रहा है ना, आर्च आता है बैक में, समझ जाया करो आपका पोजीशन गलत है। और आर्च जब आता है तो अपने आप आइडिया हो जाता है कब हमारा बैक हमारा बेंड होना स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। सो आपका भुजंगासन बन जाता है, आपका बैक में प्रेशर नहीं आएगा, जहां पे आपका इंटेंस प्रेशर आता है ना स्टमक में, वहां पे समझ जाया करो कि आपका पोजीशन प्लैंक में है, अदरवाइज वो भुजंग बन जाता है उससे अगर ज्यादा डाउन जाओ, ठीक है। अब पोजीशन सही है, देखो अब मूव योर बॉडी लिटिल बिट फ्रंट, हल्का सा अपनी बॉडी को फ्रंट साइड मूव करो, अपने पाम्स की साइड थोड़ा सा बटक्स को लिफ्ट करो, हल्का सा बटक्स को लिफ्ट करो। आप जितना डाउन साइड देखोगे उतना ज्यादा हंच आएगा बैक में, जितना फ्रंट साइड देखोगे उतना अच्छा पोजीशन रहेगा। रुचि मैम कोबरा पोज में आगे अप करो बटक्स को, बटक्स एंड थाइज अप, हाँ इस पोजीशन में होल्ड करना है। देन लिफ्ट योर राइट लेग अप अप साइड इन मींस अपने बटक्स लेवल या फिर अपने अल्टरनेट हील की जितना आपको लिफ्ट करना है होल्ड। वन, मूव योर बॉडी वेट फ्रंट, टू, थ्री, वापिस आइए सभी पोजिशन से। अब देखो करना क्या था, मैंने क्या कहा था, ठीक है, टेक योर राइट लेग बैक, देन टेक योर लेफ्ट लेग बैक। अब अपसाइड इस तरीके से आप नहीं करना, बॉडी वेट फ्रंट साइड शिफ्ट करा, स्क्वीज योर अब्डोमेन, देन लिफ्ट योर फीट अप, नहीं हो पा रहा है अपनी अल्टरनेट जो हील है उसके ऊपर अपने टो को ड्रॉप कर दो, एंड लुक फ्रंट साइड एंड होल्ड इट, देन ड्रॉप करा, देन लेफ्ट टो को अपनी राइट हील के ऊपर ड्रॉप कर दो एंड लुक फ्रंट साइड। बटक्स को क्यों मूव करना है, या फिर बॉडी वेट बैक साइड शिफ्ट करोगे बटक्स मूव, डाउन देखोगे तो हंच आएगा। जस्ट लुक फ्रंट साइड एंड पुश योर बॉडी वेट फ्रंट, डाउन देखना ही नहीं है प्लैंक में, कभी डाउन नहीं देखना, ठीक है। प्लैंक कभी भी करो, उसमें कोई सा भी पोजीशन अप्लाई करो, डाउन नहीं देखना है। जितना इनसाइड रोल करोगे हेड को उतना आपका अलाइनमेंट बिगड़ जाएगा, ठीक है। सो कोशिश करना है लुक फ्रंट साइड स्ट्रेट पोजीशन में, छोड़ दो बॉडी को, मैं सही करवा दूंगी, ठीक है। चलिए कम इन प्लैंक पोजीशन, टेक योर राइट लेग बैक, देन टेक योर लेफ्ट लेग बैक, वेरी गुड। लिफ्ट योर राइट फीट अप एंड ड्रॉप ओवर योर लेफ्ट एंकल और हील, लेफ्ट हील और एंकल के ऊपर ड्रॉप कीजिए अगर पॉसिबल है, होल्ड। वन, वेरी गुड सिकेश सर, परफेक्ट पोजीशन। छो थोड़ा सा बटक्स को डाउन लेके आएंगे और लुक पर, ठीक है, डाउन मत देखना। थ्री, वेरी गुड मोनिका मैम। फोर एंड फाइव, एक्सहेल डाउन, नाउ चेंज साइड एंड होल्ड इट, होल्ड। वन, वेरी गुड बंसल मैम, परफेक्ट। छो थोड़ा सा शोल्डर को ब्रॉडन कीजिए। थ्री, परिता मैम पोजिशन एकदम परफेक्ट है, सिर्फ बॉडी वेट फ्रंट साइड शिफ्ट करना है। फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन एंड टेन, चेंज साइड अगेन, दूसरे लेग से भी फाइव ब्रेथ और करेंगे। होल्ड वन, इजिली हो रहा है फाइव ब्रेथ, पर नहीं फाइव ब्रेथ में ही वापस आना था, है ना। होल्ड वन, टू, थ्री, फोर एंड फाइव, एक्सहेल डाउन, वेरी गुड किरण मैम, वापिस आएंगे पोजिशन से, ट्राई करा करो, ठीक है। ऐसे भी फाइव ब्रेथ बोला है तो फाइव ब्रेथ ही करना है, एक ब्रेथ भी एक्स्ट्रा नहीं, है ना। चलो रेस्ट, टेक अ डीप इनहेल एंड एक्सहेल, रोटेशन योर रिस्ट क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज। नेक्स्ट हम हाफ एल्बो प्लैंक की पोजिशन लेंगे। सो फर्स्ट पोजिशन देख लीजिए, सेम कैट पोज से ही जाना है, अभी पाम्स ड्रॉप थे, अभी एल्बोस को ड्रॉप करना है। अब इस तरीके से एल्बो ड्रॉप नहीं करना, जिस पोजीशन में आपके पाम्स है वहां पे आपने एल्बोस को ड्रॉप करना है, एल्बो एंड शोल्डर्स इन अ वन लाइन, देन इंटरलेस योर फिंगर एंड ड्रॉप योर आउटर रिस्ट हैवली ऑन योर मैट।
नॉर्मल पाम्स को ड्रॉप करना, नॉर्मली ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। अपना देन कम इन कैट पोजिशन, टेक योर राइट लेग बैक, देन टेक योर लेफ्ट लेग बैक। अभी आप अपसाइड है बटक्स, क्योंकि चेस्ट मेरा डाउन साइड है और मैं डाउन साइड देख रही हूँ। देन लुक फ्रंट साइड, देन मूव योर चेस्ट फ्रंट साइड एंड पुश योर बटक्स डाउन, होल बॉडी इन अ वन लाइन। ओके, लुक फ्रंट एंड होल बॉडी इन अ वन लाइन एंड होल्ड इट। कम ऑन, टेक योर पोजिशन। अपना बॉडी वेट फ्रंट साइड मूव करना है, बटक्स को डाउन नहीं लेके आना, बॉडी वेट फ्रंट साइड शिफ्ट करना है। देन हल्का सा अपने चेस्ट को और थाइस को लिफ्ट रखेंगे अपने फ्लोर से एंड होल्ड इट। होल्ड वन टू थ्री, लुक फ्रंट फोर, पुश योर बटक्स डाउन फाइव सिक्स सेवन एट, वेरी गुड शिवांगी मैम, नाइन मोनाली मैम, पुश योर बटक्स डाउन नाइन एंड टेन, ऑल द वे कम अप, देन एक्सहेल रिलैक्स, वेरी गुड रिनू मैम। वापस आएंगे पोजीशन से एंड रिलैक्स फॉर अ फ्यू ब्रेथ इन अ चाइल्ड पोज। चाइल्ड पोज में रेस्ट करेंगे थोड़ा, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट हम हाफ पुशअप की पोजीशन लेंगे। सो फ्रंट साइड से पोजीशन देख, साइड से पोजीशन देख लीजिए चलिए पहले, ठीक है। अपना पाम्स को फिंगर्स को ओपन करना, अपनी मैट लेवल पे ओपन करो, ठीक है, या फिर थोड़ा वाइडर ओपन करना, वाइडर पुशअप करेंगे। अपना कैट पोज में आए, ठीक है, हल्का सा बैक साइड रखना नीज को, देन अपने फीट को लॉक करा, अपने फीट को लॉक करो, लिफ्ट योर फीट अप, लॉक योर फीट, मूव योर बॉडी वेट फ्रंट साइड, ठीक है, सेम प्लैंक की पोजीशन। अब एल्बो को इनसाइड बेंड करा, चेस्ट को हल्का डाउन लेके आए, देन इनहेल अप, स्ट्रेट रखना है आर्म्स को, ठीक है, एक्सहेल डाउन, इनहेल अप। कोशिश करेंगे एल्बो को इनसाइड बेंड करने की, नहीं पॉसिबल होगा तो हल्का सा आउटसाइड बेंड करा, देन अप, एक्सहेल डाउन, इनहेल अप। और कई लोग, अभी मुझे पता है कई लोग बटक पुशअप करेंगे इस तरीके से, सो बटक पुशअप नहीं करने हैं हमें, ठीक है, बटक्स डाउन नहीं आएगा, बटक्स इस पोजीशन में उसी पोजीशन में रहेगा, सिर्फ आपको चेस्ट को डाउन साइड लेके आना है, अप लेके आना है, चेस्ट डाउन अप, नहीं आ पा रहा ज्यादा डाउन, अगर आप देखो आपका बैंड हो गया, अगर आप चेस्ट को इतना डाउन भी लेके आ पा रहे हैं ना, इनफ है, ठीक है, बट बटक्स को डाउन लेके कोबरा पोज मत करना, सिर्फ हल्का सा मूव करा बटक्स को डाउन साइड जितना पॉसिबल होगा एंड देन आप स्ट्रेट करना है एल्बोज को, ठीक है। Only 10 push-up, half push-up, ठीक है। चलो टेक ए पोजिशन, कम इन अ कैट पोज, वाइडर ओपन रखना थोड़ा सा पाम्स को, इजी रहेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए लॉक योर फीट नाउ, फीट को लॉक करो, मूव योर बॉडी वेट फ्रंट फ्रंट साइड, अपने पाम बॉडी वेट को पुश करो, ज्यादा भी फ्रंट मत रखना अपने नीज को, डाउन नहीं आ पाओगे, ठीक है, हल्का सा बैक साइड ही मूव रखना लाइक प्लैंक पोजिशन। चलो वन two, three, four, very good, five, six, seven, eight, परिता मैम थोड़ा बॉडी वेट शिफ्ट कीजिए फ्रंट साइड, रुचि मैम आप भी, nine, last है, वेरी गुड पूजा मैम, एंड टेन, ऑल द वे कम अप, देन एक्सहेल रिलैक्स, वापस आएंगे पोजीशन से एंड रिलैक्स फॉर अ फ्यू ब्रेथ, ठीक है। तो आपके हैंड्स की स्ट्रेंथ भी डेवलप होती है, हैंड्स भी आपके टोन होंगे, प्लस आपके चेस्ट पोर्शन के लिए भी अच्छा रहता है, ठीक है, तो रेगुलर करा करो, ज्यादा नहीं, 10-10 भी अगर रेगुलर करोगे तो बहुत बढ़िया है। चलिए नाउ स्टैंड ऑन योर मैट, लास्ट पोजिशन आपका चेयर पोज, ठीक है। सो अभी जिनको नी इश्यू है अवॉइड करेंगे चेयर पोज का पोजीशन, सो उनको पोजीशन करना है एक पाद आसन के लिए। सो फीट टुगेदर, टेक योर लेफ्ट फीट बैक, रेज योर आर्म्स अप, एक्सहेल लिटिल बिट फॉरवर्ड एंड लिफ्ट योर बैक फीट अप, एक्सहेल लिटिल बिट फॉरवर्ड, लिफ्ट योर बैक फीट अप, सेम अपना चेंज करा लेग को, टेक योर राइट फीट बैक, लिफ्ट योर हील अप, एक्सहेल फॉरवर्ड लिफ्ट योर फीट अप, एक्सहेल फॉरवर्ड लिफ्ट योर फीट अप, जितना पॉसिबल हो अपना फॉरवर्ड आना है, होल्ड करना है 10-10 ब्रेथ। अब चेयर पोज वाले पोजीशन लेंगे,
Open feet in a hip-width distance. Now inhale, stretch your arms front of your shoulders, palm facing down, bend your knees, push your buttocks down. Open your chest, look front side and hold. आपका knee portion, ठीक है, आपका knee portion जब bend होता है आपके toes से front नहीं आता, ठीक है, ऐसा नहीं कि आपने front side move करा, उससे आपका knees में भी ज्यादा pressure आएगा, ankles में भी ज्यादा pressure आएगा. तो in a line with your toes, then exhale, bend your knees. स्ट्रेट बैक नहीं पॉसिबल है, हल्का सा फ्रंट रख सकते हैं, ज्यादा नहीं. चेस्ट ओपन, लुक फ्रंट साइड एंड होल्ड इट. आर्म्स अप करना चाहे आर्म्स अप कर सकते हैं. कम ऑन, टेक योर पोजीशन एंड होल्ड इट 10 ब्रेथ. होल्ड 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. All the way come up. Then exhale, relax. इतना slow count होता है, ठीक है, second इतना ही होता है. वो जल्दी जल्दी हो जाता है क्योंकि दर्द ज्यादा होता है किसी किसी position में, इसलिए थोड़ा जल्दी करवा देते हैं. सो अभी नेक्स्ट पोजीशन इसी काउंट में होगा और आपको इस पोजीशन में क्या करना है, ट्विस्टिंग करना है. अगेन जिनको नी इश्यू है अवॉइड करेंगे, ठीक है, नहीं करना है. आप चेंज करो लेग को, लेफ्ट अभी लेफ्ट हो गया, राइट से स्टार्ट करो अपना एक पाद आसन. बाकी पोजीशन देख लीजिए, अपना सेम पोजीशन है, पाम्स फ्रंट ऑफ योर शोल्डर्स, पाम फेसिंग डाउन, बेंड योर नीज, पुश योर बटक्स डाउन, लिफ्ट योर हील्स अप एंड होल्ड इट 10 ब्रेथ. अपने हील्स को लिफ्ट करा, लिफ्ट योर हील्स अप, ठीक है, अगेन ज्यादा भी फ्रंट नहीं लेके आना है टोस से, देन पुश योर बटक्स डाउन, लुक फ्रंट साइड एंड होल्ड इट. कम ऑन, टेक अ पोजीशन, लिफ्ट योर हील्स अप. जिनके लिए पॉसिबल है हील्स को लिफ्ट करेंगे, कोशिश करना है. होल्ड 1, नहीं हो पाएगा तो ड्रॉपिंग फीट के साथ करो, बट स्किप नहीं करेंगे पोजिशन को. होल्ड 1, 2, 3, 4, very good, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Inhale up, then exhale, relax, bend your knees, shake your leg. 1, 2, 3, 4, and 5. Up. Alternate exercise, last aapka chair pose mein hi twisting hai. So, जिनका नी इश्यू है अल्टरनेट देख लीजिए, अपने राइट फीट को अपसाइड लिफ्ट करा, होल्ड करा 5 ब्रेथ, देन एक्सहेल डाउन, लेफ्ट लेग अप करना है, होल्ड करेंगे 5 ब्रेथ, देन एक्सहेल डाउन, ठीक है. और ज्यादा स्ट्रेच हो जाए अगर मसल्स, तो थोड़ा डाउन आके हल्का सा लेग को शेक करा, देन अगेन अप. ओके, अब नेक्स्ट सेम पोजिशन आपको करना है, अपना चाइल्ड पोज में आए, लिफ्ट हील अप. अब आपको ट्विस्ट करना है, राइट साइड अपने हैंड्स को मूव करेंगे एंड लुक लेफ्ट साइड. इनहेल इन सेंटर, लेफ्ट हैंड, लेफ्ट साइड हैंड्स को मूव करेंगे और लुक राइट साइड. अल्टरनेट साइड अपने हैंड्स को मूव करना है एंड लुक अल्टरनेट साइड, ठीक है. कम ऑन, टेक योर पोजीशन. नहीं हो पाए लिफ्टिंग हील्स के साथ, जिनके लिए कंफर्टेबल ना हो, नहीं पॉसिबल है, ड्रॉपिंग फीट के साथ भी कर सकते हो, ठीक है. Come on, take a position. 1, alternate side dekhna hai. 2, 3, 4, 5. Monika ma'am, dono haath straight rahenge. 9, haan. And 10, all the way come up, then exhale, relax, वापस आएंगे पोजिशन से एंड सिट ऑन ए मैट. नाउ लास्ट थोड़ा सा अपना रिवर्स स्ट्रेच देंगे, सिट इन दंडासना पोजिशन, ड्रॉप ए पाम द साइड ऑफ योर बटक्स, फिंगर फेसिंग बटक साइड, बटक की साइड आपका फिंगर्स का फेस होगा, देन टोस पॉइंटेड डाउन. अब टोस को लिफ्ट नहीं रखना, टोस को ड्रॉप करना है मैट पे, तो पूरा प्रॉपर फीट ड्रॉप होगा, लिफ्ट योर बटक्स अप, लुक अप सीलिंग साइड एंड होल्ड इट इन पूर्वोत्तानासन. पॉसिबल ना हो नीज को बैंड करा, अपना नॉर्मली पोजीशन में रहे और इसी पोजीशन में रोल शोल्डर्स बैक, ओपन चेस्ट, लुक अप सीलिंग साइड एंड होल्ड इट. टेक पोजीशन, होल्ड 1,
2, 3, 4, very good, 5, 6, 7, 8, 9, and 10, very good, all the way, come up, drop your buttocks down and relax, shake your thigh, shake your calf, and relax for a few breaths. Sit simple, cross the leg. Take a position for a pranayama. Left palm on a knee, Dhyan Mudra. Make a pranam mudra with your right hand. Take a position for an anulom vilom. Place your middle or index finger inside of your thumb. This is your pranam mudra, make it first. Place your thumb to your right nostril, close it, inhale with your left side. Close with your fourth finger, exhale with your right. Inhale with your right side. Close with your thumb, then exhale with your left. Continuously do it. Exhale, relax all the way, come up, wapis aayenge apni position se. Now next is Bhastrika Pranayam. Inhale, open with your finger, then exhale, close the thumb inside of the finger. Inhale and exhale continuously. Continuously do it. Exhale, relax all the way, come up. Now next is Kapalbhati Pranayam, palms on the knees, Dhyan Mudra. Take a one time deep inhalation, then stopwise exhale, exhale, exhale as much as your capacity level. Take a deep inhale. Continuously do it. Exhale, relax all the way, come up. Now last is Brahmi Pranayam. Make a Shatmukhi Mudra, middle finger on your eyes, upper finger on your eyebrows, fourth finger next to your nose, pinky finger next to your lower lip. Now slowly press your ear to your thumb. Make a sound of Om without opening your lips. Produce the honeybee sound. Take a deep inhale.
Continuously do it. Exhale, relax all the way, come up, eyes still closed, palms and knees, Dhyan Mudra. Take a deep inhale and exhale. Just focus on your breathing, how you're inhaling, how you're exhaling. Relax your mind, your heartbeat, your breath. Relax your complete muscles, head to the toes, toes to the head, relax your whole body. Feel the stretch over your body, the asanas, feel the positive energy through the pranayama. Relieve all pain, all stress, all negativity through this meditative posture, through this 1 minute relaxation. Just keep quiet for a few breaths, feel the silence and relax the whole body. One time I'm chanting, take a deep inhale. Om Shanti, Shanti, Shanti. Join your palm in front of your chest. Rub your palm. Apply the positive energy on your eyes, face, neck muscles, shoulder, complete your body. Head down, pranayama. हरी ओम, थैंक यू सो मच एवरीवन, आई होप सबने एंजॉय करा आज की सेशन को। किसी को कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए। मैम, हाँ जी मैम, मेरा थोड़ा बीर भद्रासन में वो फ्रंट नी में प्रेशर आ रहा है, दर्द हो रहा है। ज्यादा अपना बैक मत रखे आना लेग को, या फिर ज्यादा फ्रंट, अपनी बॉडी वेट को फ्रंट साइड मूव मत करा करो। जितना बैक साइड मूव करोगे उतना कम प्रेशर आएगा नीचे, ठीक है। फ्रंट साइड मूव करने की कोशिश करोगे कि बैक साइड स्ट्रेच आ रहा है, बैक में थाइस में प्रेशर आ रहा है, तो फ्रंट नी में ही प्रेशर आता है। जितना आप अपनी बैक लेग की तरफ प्रेशर दोगे उतना ज्यादा बेटर, ठीक है। बैक लेग पे प्रेशर आता है, ना कि फ्रंट लेग पे कभी। ओके, बॉडी वेट को बैक में शिफ्ट करना है, हल्का सा आर्च बैक देना है, सेंटर में रखो या फिर बैक साइड शिफ्ट करो, फ्रंट साइड मूव मत करा करो बैक से, ठीक है। ओके ओके ओके, थैंक यू मैम। मेरे राइट हिप जॉइंट पे और काफ मसल पे कुछ दिन से पेन हो रहा है, स्ट्रेचिंग का हो रहा होगा। हिप ओपनिंग की एक्सरसाइज करी थी हमने ना पिछले टाइम, तो शायद उसका पेन होगा। ज्यादा स्ट्रेच मत दिया करो, अपनी बॉडी की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग करा करो। कई बार हमें क्या लगता है कि हो रहा है हो रहा है हो रहा है, तो हम और ज्यादा स्ट्रेच देने की कोशिश करते हैं पोस्चर में। तो थोड़ा सा जितना आप कंफर्टेबल है उतना होल्ड करो, जितना अगर आपको लगता है ओवर कैपेसिटी हो रहा है तो अपना वहां से पोजीशन से पोस्चर से वापस आके अपना रेस्ट करो, ठीक है। जबरदस्ती किसी पोजीशन को नहीं करना है, और थोड़ा सा कुछ दिन अपना लेग का थोड़ा सा अपना हिप ओपनिंग का मत करना, ठीक है। कल लेग डे ही है तो जहाँ पे हिप ओपनिंग वहां पे मत करना। एक्चुअली दिन भर यदि काम करते रहते हैं तो पता नहीं लगता, जब फिर कहीं बैठते हैं तो उसके बाद फील होता है कि वहां पे पेन, थोड़ा सा मसल पेन भी होगा ना वहां पे, मसल रेगुलर जब करोगे तो नहीं होता है। बट हिप ज्वाइंट में कहां आपका दिस पोर्शन, यस यस यस, राइट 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 में और काफ में, साइड में, काफ में, एक साथ में दोनों में आता है। मैं काफ काफ एक ही लेग में हो रहा है, एक ही लेग में हो रहा है, एक लेग में तो नहीं होना चाहिए। दोनों लेग में होता तो मसल पेन हो सकता था, एक लेग में तो नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा सा एक बार अपना हल्का सा अपना दवाई नहीं लेनी है, हल्का सा मसाज करना वहां पे, ठीक है। ऑयलिंग करना, हल्का सा वहां पे ऑयलिंग मसाज करना,
हो जाएगा वो सही। कुछ दिन थोड़ा सा उस लेग को रेस्ट देना है, ठीक है, ज्यादा भी नहीं, ज्यादा हैवी, ज्यादा चलने फिरने से भी एक होता है ना, चलना फिरना अच्छा होता है, बट कई बार हमारा वेट ज्यादा होता है तो ज्यादा भी नहीं हमें चलना होता है, ज्यादा भी सही नहीं होता, रनिंग वगैरह ये सब, तो जंपिंग वगैरह अवॉइड करो, ठीक है, वेट के अकॉर्डिंग आपकी एक्सरसाइजेस होती है। जंपिंग अवॉइड करो अगर वेट ज्यादा है, ठीक है, 70+ वाले ध्यान रखा करो, जंपिंग अवॉइड करना है, और ज्यादा फास्ट तेज भी नहीं भागना, भागो बट ज्यादा तेज नहीं, ठीक है, तो उन सब चीजों का ध्यान रखना है तो बेटर रहेगा देन आपके लिए। कई बार हमारा जंपिंग वगैरह का भी प्रेशर होता है। यू वेलकम मैम, वेरी नाइस मैम, थैंक यू, थैंक यू, वेलकम। और किसी को कोई डाउट, कोई क्वेश्चन? नथिंग, ओके, बाय बाय एवरीवन, हैव अ गुड डे, टेक केयर, थैंक यू, बाय।